किसान भाइयों आप देख सकते हैं यहाँ पर यह है महिंद्रा 585 DI पावर प्लस ट्रैक्टर जो कि 50 HP की कैटेगरी में आपको मिल जाता है। और इसके साथ है माधो कंपनी की थ्रेसर मशीन। और यहाँ पर सरसों की हार्वेस्टिंग का कार्य लगातार हमारे यहाँ पर चल रहा है, ये देख सकते हैं, क्योंकि अब गेहूँ की हार्वेस्टिंग का कार्य शुरू होने वाला है। तो ये देखिए किसान भाइयों 50 HP का ट्रैक्टर है, काफ़ी शानदार ट्रैक्टर है और थ्रेसर मशीन है। किसान भाइयों आपके यहाँ पर कौन सी कंपनी की थ्रेसर मशीन है कमेंट बॉक्स में जरूर, कौन सा ट्रैक्टर आप थ्रेसिंग पर चलाते हैं ये भी कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।